सवाल आता है खर्राटे का। सत्तू। बड़ी समस्या है दुनिया में। अरे छोटी सी बात है, डिवोर्स तक बचाए हैं हमने लोगों के। जो गाय का घी होता है उसकी 2-3 ड्रॉप इधर 2-3 ड्रॉप इधर गर्म करके 3-4 दिन डाल लो, उसके बाद खर्राटा आएगा। खर्राटा तो मुंह से सांस लेने में आता है। नाक से, हाँ आता यहीं से, लेकिन घी जब आप डालोगे ना तो वो पूरी तरह से, अब कई लोगों को खर्राटे आते हैं मुंह खोल के सोते हैं, खींचते यहाँ से ही हैं, ऐसे होता है। तो वो जो है ना, तो उसको जब देसी घी, ये अजमाए हुए नुस्खे हैं जी, वो लोग मेरे को थैंक यू बोलते हैं, तो ये फार्मूला सबसे बेस्ट है।